अस्सलाम वालेकुम आते भाई अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स तो आज लास्ट टाइम हम बात करते सही बुखारी की सनात पे और उसकी हिस्ट्री के बारे में तो आज हम उसी टॉपिक से बात शुरू करते हैं आते भाई तो आज तक क्वेश्चन ये है कि जो सही बुखारी आजकल हमारे पास मौजूद है ये कितनी सनात से पहुंची है हम तक बस सवाल तो, तो ये पहला तो सही बुखारी जो हमारे पास पहुंची है उसकी मैं शेयर करता हूं अपने बारी के अंदर कुछ स्नात उसकी बताई गई है। उन्हीं स्नात के ऊपर हम बात करेंगे जाहिर यही स्नात है जो बुनियाद बताई जाती है वैसे तो कहते हैं कि बारी ने अपनी किताब को बयान किया और लास्ट टाइम मैंने पे सामने रखा था ना कि सत्तर हज़ार लोगों ने एक लाख लोगों ने या किसी ने कुछ कहा कितने लोगों ने समा किया है जी। लेकिन ये जो किताब हमारे पास मौजूद है इसके अंदर ये फकी बारी की शरा सही बुखारी की शरा फकी बारी है अपने हजर की अब देखें यहाँ पर इन्होंने शुरू किया है सिलसिला कलाम यहाँ से रुकत लाना रिवायत रिवायत बुखारी अनुमिन तारीख हमारे पास जो बुखारी की रिवायत पहुंची है उसके तरीक कौन कौन से हैं सबसे पहले इन्होंने कहा अभी अब्दुल्ला मोहम्मद बिन यूसुफ बिन मतर जिसको फरबरी के नाम से हम जानते हैं सबसे है। ये मरतबा किया हुआ है मर्र बी फरबर व मर्रा बिल बुखारी यानी एक मरतबा फरबर में किया फरबर जहाँ के ये थे तो एक मरतबा बुखारी के बखारी में आ, वो समाह है वो किया अच्छा ये इन्होंने सन में लिखा हुआ है ये हम बाद में डिस्कस कर लेंगे जब इसको लेके बैठेंगे और फरवरी के सन को वमिन तारीख उस तारीख देखें लिखा है इब्राहिम बिन माकिल बिन हज्जाज नसफी नसदी और उसके बारे में कहते हैं वकान मिन अल हफاظ वलाहु यानी ये हफاظ में से था हदीस को रिवायत करने में सही था हाफिस था वलाहु तसानिफ उसकी तसानीब भी हैं किताबी भी हैं वाणत वफात वफ़ात पूरा लिखा हुआ है कि उसकी वफात कब की है और वकान फातः बिल इजाज़ा के उससे बुखारी यानी जामे लिखा ना मतलब बुखारी है उससे बुखारी के कुछ औरक ये जाया हो गए थे जिसको उसने इजाजत के साथ रिवाया किया था अंश बुखारी बुखारी से नब्बू अलाब अबू अली फी मुहमल इस बारे में अबू अली जईानी ने मुहमल के अंदर खबर दी है वमिन तरीक हम बिन शाखर तीसरी सनद हमाद बिन शाके से है वह अजल्लू माता फी हदूद यानी नबे के अंदर इनका इंतकाल हुआ तो भी हम देखेंगे तफसील से इसके बाद चौथी साल बयान करते हैं अभी तलहा मंसूब बिन मोहम्मद बिन अली बिन करीना ये चौथी सरत बयान की इन्होंने हर दसा अनिल बुखारी फी सही ही तमा जजमा भी इतने माकूला इतने माकूला ने कहा कि इन्होंने बुखारी से सही को नकल किया ये चार इस बयान करके कहते हैं वकद आशा बिन बुखारी यानी उनके बाद जिन्होंने बुखारी को सुना उसमें से अल-कादी हुसैन बिन मुहामली भी बगदाद यानी बगदाद में हुसैन बिन इस्माइल मुहामली ने बुखारी को सुना है वम यकुन इंदा जाम सही लेकिन उनके पास जामे सही नहीं थी वाहि वा सिन मजालिस उन्होंने उसको मजालिस में सुना है मुख्तलिफ मजालस के अंदर भी बगदाद फिर उसको किया बगदाद में और फिर ये पूरा इन्होंने लिखा हुआ है जिसको हम फिर इसके बारे में जब देखेंगे तो इसकी तहकीक को देख लेंगे क्या मामला है तो ये पांच इस्नाद बयान किए इसके बाद इन्होंने जो नकल किया ना देखें फिर ये फरावरी से किस किसने रिवायत किए उनके नाम आ रहे हैं वो भी हमारा टॉपिक नहीं है अभी हम सिर्फ सनत पे बात कर लेते हैं तो पांच इसनाद हमारे सामने हैं जिसको फसल बारी में इतने हजम ने नकल किया है कहा कि हमारे पास इन्हीं पांच इसनाद से ये बुखारी पहुंची है ये मशहूर इसनाद है तो ये जो पांच इसनाद है ये लिखी हुई है कि ये लिखाई के बगैर सनदें हैं पांच ये जो किताब इनके पास मौजूद है ना बुखारी जहाँ जहाँ नकल किया गया है हुँ. तो बुखारी को जो इबन हजर ने बयान किया है उसके अंदर इन्होंने पांच इस्नाद बयान किए हैं लेकिन सबसे मशहूर जो सनद है वो फरवरी की है जिससे पूरी बुखारी नकल की जाती है बाकी इनके जो तो नाम आए हैं इनसे अभी हम देखेंगे कि किस तरह बुखारी इनके पास कुछ और कुछ हिस्सा इनके पास फोत हो गया था ये सारी बहस मौजूद है।, तो ये ये है ये की बताई जाती सम... है अच्छा बताते हैं कि सुना भी और आगे इसको फॉरवर्ड भी किया है इन पांचों का समा का तो ये बताया था इन लोगों ने एक लाख सत्तर हजार लोगों ने समा किया है इतने सारे लोगों ने समा किया है लेकिन इमला जो बताया जाता है वो पांच लोगों से मर्जी बताया जाता है तो ये इमाम बुखारी से खुद से खुद लिखा ये कहते हैं कि इमाम बुखारी से इन्होंने सुना

जिस तरह होता है ना क्लास में लिखवाते हैं टीचर के लिखो ये ऐसे ही कहते हैं कि क्लास के अंदर मुखादिन लिखवाया था तो उनकी मजलिसों के अंदर ये लोग बैठा करते थे सही इस तरह से बयान किया जाता है और तो इन सब के अलग अलग मामला हैं जो बयान करते हैं तो पहली सनद तो फरवरी की है इसको हम सबसे आखिर में देखेंगे क्योंकि ये सबसे बुनियादी सनद है दूसरी सनद जो बयान की है इब्राहिम बिन माकिल बिन हजाज नसफी इससे हम लोग देखना शुरू करते हैं कि इसकी सनत हमारे पास जो आई है वो कौन कौन से तरीक़ से आई है तो मैं जरा आपके सामने कुछ शेयरिंग करता हूँ सबसे पहले जो सनत के बारे में बयान किया ये खत्ताबी की किताब है हदीस फी शरा बुखारी इस किताब के अंदर इन्होंने कहा है ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सनत कैसे बयान हुई है पूरा इन्होने लिखा हुआ है कि जो हमने इस किताब का सहारा लिया है इसका समा लिया है वो हमने किससे लिया है तो वक्त किताब इस किताब का बेशतर हिस्सा जो हमने सुना है मिन इब्राहिम बिन माकिल नसफी से जो हदीस बयान की है किताब बयान की है दसा ना तो हमें वो हदीस बयान किसने की है खल्फ बिन मोहम्मद खयाम ने खलफ बिन मोहम्मद खयाम ने इब्राहिम बिन माकिल नसफ़ी से बुखारी को रिवायत किया है यानी कि ये सना जिसकी हम बात कर रहे हैं ये शल्फ बिन मोहम्मद सियाम से मर है अब हम शल्फ बिन मोहम्मद सयाम के बारे में देखते हैं अगर ये अभी सही हो गया तो रिवायत का इस किताब का समा इब्राहिम बिन माकिल से सही हो गया अगर ये ज़यीफ गलत है तो पूरी किताब जो इसने इब्राहिम बिन माकिल से नकल की और इब्राहिम बिन माकिल से खताबी ने नकल की है वो जयीफ हो जाएगी आप देखिए खल्फ बिन सयाम के बारे में मैंने जब तहकी की थी तो सबसे पहले मैं लिसानुलमीजान पे गया ये लिसान इबन हजलानी की लिखी हुई किताब है इसके अंदर लिसानजान में ये जल्द सारिस यानी तीसरी जल्द है तर्जुन सिक्स एट और पूरा नाम देख लें खल बिन मोहम्मद खयाम अल बुखारी अबू साल मशहूर अनहु अक्सराब्न मंदा हाँ। इनके बारे में कहते हैं कौला हाकिम हाकिम ने कहा हदीस कहासू रिवायती हदीस इसने जो तो हदीस नकल की है ये वाली जो ब्रैकेट में मौजूद है इस रिवायत की वजह से इसकी हदीस साकित हो गई बेकार हो गई यानी ऐसी ज़रीफ रिवायत बयान की है जिसकी वजह से इसकी तमाम हदीसेंबू तो खलीली खलीली ने कहा खलता खल्लता का मतलब होता है कि इसकी रिवायत एक दूसरे के अंदर मर्ज हो चुकी है मिक्स हो चुकी है तखलीर जिसको कहते हैं ना यानी गडम समझ लें के किसी रिवायत को किसी में शामिल कर दिया किसी की सनत को किसी में शामिल कर दिया इसको खलता कहते हैं यानी इसका इख्तलात हो गया था मुख्तलत हो गया था वह जिद्दा यानी सख्त तरीन जरिफ ला तुरफ इसने ऐसे रिवायात बयान की है कि जिनको पहचाना ही नहीं जा सकता

कुजिला खल भी हागा इस रिवायत को नकल करने की वजह से गुस्वा हो गया बातिल हो गया और बेकार हो गया इस हाँ। तमाम माना के लिए इस्तेमाल किया जाता है वह भी गैर ही और सिर्फ इस हदीस की वजह से नहीं बल्कि इसके अलावा भी जो उसने हदीसें नकल की हैं उसकी वजह से भी ये गैर समझ नाकबिल एतबार माना अच्छा इसके बाद कहते हैं इब्ने हजर इब्ने हजर ने नकल किया मैंने सुना से दोनों कहते थे कतबना कसीर। हमने उससे बहुत सी लिखी है हम उसकी जिम्मेदारी से बेजार हैं बड़ी हैं हम उसकी हुँ. कोई जिम्मेदारी नहीं देते व इम कतबनाबार हमने जो तो उससे रिवायत लिखी है वो सिर्फ Uh, एतबार के लिए लिखी है कि ये सनद ऐसे भी मौजूद है ये रिवायत इस तरह से भी आती है अब आप देख लीजिए कि खलफ बिन मोहम्मद सयाम जिसका हम जिक्र कर रहे थे पढ़ रहे थे उसके बारे में निशान ने साफ लिखा है कि बातिल है इसके अलावा मैंने एक और किताब देखी थी किताब का नाम है शरिया ये और मौजूद रिवायात पर लिखी हुई किताब है नाम ही देख लें तनजियत आने शनी मोधु रिवायात के बारे में किताब है इसमें देख लीजिए ये तर्जुमा नंबर लिखा हुआ है ट्वेंटी एट कल्फ बिन मोहम्मद बिन इसमाइल अबू सर बुखारी खया पूरा नाम लिखा हुआ है कहते हैं इब तहाउीस इबन ने इसके ऊपर लगाया है ये लिखा होगा यानी कि इसके जूटे होने के ऊपर लोगो ने बयान किया है कि ये हदीसे खुद से घरता है बयान करता है तो ये खलफिन मोहम्मद ख्याम है जिसके बारे में आप समझ लें कि ये बिल्कुल हदीसे घड़ने वाला और रिवायात के अंदर चित्ता है तो इसकी बयान करदा बुखारी की पूरी की पूरी किताब ये ज़यीफ हो जाती है यानी कि इब्राहिम से ये बिल्कुल सनतफ़ है।, है अच्छा मुझे फिर एक और मैंने चेक किया था तो इसकी एक और सनहद मुझे मिली थी ये तकमल इसका हवाला भी मैंने फतुल बारी से भी आकशा रखा था तकीहल ये किताब है इसके अंदर इन्होंने यहाँ से बयान करना शुरू किया ये अबू अली जैयानी एक नाम है उन्होंने इसको नकल किया इस किताब को लिखा कहते हैं वह रू वी ना ये मजहूल का सीखा है और हमें रिवायत किया गया है पहले इन्होंने ये सनहद नकल की देख लें सनत दसना अबू सल्फ बिन मोहम्मद बिन इसमा बुखारी अलमारूफ बिल सयाम दसना इब्राहिम बिन माकिल नफफ़ी अल हद दसना अबू अब्दुल्ला बुखारी ये वही सनहद इस पर हम बात कर रहे थे देख लिया इसके बाद इन्होंने कहा अबू अली जयानी कहते हैं और हमें रिवायत किया गया है अन अबी अलफल साल बिन मोहम्मद बिन शाहजहान अलबहानी अन इब्राहिम बिन अन्ना बुखारी आदिर दीवान यानी कि इन्होंने एक सरहद के बाद दूसरी सरहद भी बयान किया है जिसमें खल बिन सयाम नहीं है बल्कि इन्होंने कहा कि अभी फजल सालह बिन मोहम्मद बिन शाहजहान ने भी इब्राहिम से नकल किया है बुखारी को अब देखें कि ये अभी अल फजल साले बिन मोहम्मद शाहजहान जो है ना ये मशगूल रावी है इसके बारे में मैंने तहकीक की थी तो मुझे तारीख दिमाश के अंदर इसके बारे में कुछ लिखा हुआ मिला था मैं वो शेयर करता हूँ ये तारीख मदीना दिमश्क है और ये देखें यहाँ पर पूरा चल रहा है आ, ये देखें लिखा है अबू नाइम ने कहा सोल बिन मोहम्मद बिन शाहजान कराखी अबू अलफजल ये पूरा इन्होंने बयान कर रहे हैं तारीख बजदा की जिल्द है 23 और सफा नंबर है थ्री एट्टी टू इसके बाद इब्ने असाकिर ने ये सनत बयान की वो कहा इस सनत से कि अबू सईद इब्न यूनुस ये इबन यूनुस मिसरी ने तारीख मिस्र लिखी है तारीख की किताब लिखी है तो उन्होंने कहा कि साल बिन मोहम्मद अजबहानी जिसका जिसकी पुनियत अबा फजल बताई जाती है हाँ। मिस्र में आया था दो मरतबा ये पूरी उन्होंने बात बयान की किस किस दफा आया था आखिर में इन्होंने कहा वकाना सिकोत वो सिकॉ था काबिल अहतम था का। इन्होंने यहाँ पर बयान किया इसी को बयान करते हैं लोग के मोहम्मद सिफा है क्योंकि इब्ने यूनुस ने सिफा फ़रार दिया यूनुस मिस्री है ये इसका खुद हाल नहीं मालूम कौन है यानी कि अबू सद इब्ने यूनुस खुद ही मजहूल है और उसूल हदीस में ये बात तय है कि मजहुल रावी अगर वो किसी के बारे में कहे कि वो सिका है तो ज़ाहिर है वोबे कबूल ही नहीं होगा क्योंकि ना तो आप इसको जानते हैं जब इसको नहीं जानते तो उसके कलाम को मान कैसे सुनेंगे इस अबू सईद यूनुस को मैं पढ़ रहा था एक किताब है अंसाब के नाम से अल अनसाब समानी की किताब है उस हाँ। किताब के अंदर समानी ने इब्ने यूनुस को सिका कह दिया जबकि अनसाब समानी समानी जो है वो इबन के तकरीबन 200 साल के बाद पैदा हुआ था आप बताइए 200 साल के बाद पैदा होने वाले के, आ, कोई दलील मानी जा सकती है ये समझा जा सकता है कि हाँ भाई इसने 200 साल के बाद एक बंदे को सिक्का करार दे दिया उसको क्या मालूम कि वो सिका है ज़ीफ है तो दो जनरेशन जा चुकी हैं तो कैसे उसकी बात को कबूल कर लिया जाएगा तो इस बिना पर ना तो ये इबन यी सिखा है और ना ही साले बिन मोहम्मद शाहजहा सिखा है ये दोनों ही मजहूल हाल है अच्छा इसके अंदर एक चीज़ और भी मैं दिखाना चाह रहा हूँ आपको तो कि ये जो मैंने अभी शेयर किया था तकीदुलमोहमल इसके अंदर आप जरा एक चीज और कीजिएगा कि इसमें अबू अली जयानी ने जो शरद बयान की है इसमें लिखा है वह रू वीना ये मजहूल का सिपा है यानी अबू अली जयानी ने खुद नकल नहीं किया बल्कि इनसे नकल किया गया है अब किसने नकल किया वो तो हमें मालूम ही नहीं है तो यानी कि मतलब ये हुआ कि ये सनद मुतसल नहीं है मुनफता है दरमियान से टूटी हुई है कि जो अबू अली जयानी जो नकल करे ना रूवीना, अबू अली जयानी की पैदाइश जो है वो चार सौ सत्ताईस की है फोर ट्वेंटी सेवन और जिससे नकल कर रहे हैं साले बिन मोहम्मद इसकी वफात तकरीबन 350 हिजरी की है। हम्म। अब आप इसमें डिफरेंस लगा लीजिए कि 420 में पैदाइश और 350 में उनकी वफात। हाँ तो सत्तर साल। हाँ सत्तर साल तक है। यानी कि ये सनद मुनकता है। इसका मतलब हुआ ये हुआ कि ये दोनों सनद जो इब्राहिम बिन माकिल नसफी से हमें मिलती है पहली सनत साल अबू साल खल बिन खयाम की तो वो खल बिन खयाम जयफ जिद्दा है दूसरी सनत जो बयान की अबू अली जयानी ने और रुबीना के कर तो ये सनत मुनकता है क्योंकि इन दोनों के दरमियान में बहुत फासला है किसने नकल किया इनको ये मालूम नहीं ऐसी रिवायत मुनक़ता होती है दूसरी बात इस सनद में अबी अल फजल अभी बिन मोहम्मद शाहजान जिसका नाम बयान किया तो ये मशगूल है क्योंकि इसके बारे में किसी ने वजाहत नहीं की कि ये कैसा था इस बात से कि यह सनद जो इब्राहिम बिन माकिल से है ये बुखारी की सनद ज़ारीफ है इस सनद से बुखारी जो नकल करता है वो सारे के सारे जयीफ हो गया ठीक तो ये एक सनत में मैंने बयान किया है इसके साथ दूसरी सनत जो आएंगी वो फिर हम इसको बयान कर लेंगे देख लेंगे आगे चलते हैं। इंशाल्लाह चलिए आज इसी पे रखते हैं बात हम तो नेक्स्ट टाइम फिर अगली सुंदर में बात करेंगे बहुत शुक्रिया सर भाई आपका अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह